अलवर का ये वाटरफॉल किसी जन्नत से कम नहीं है। जितना खूबसूरत है उतना ही खतरनाक भी। दूर से देखने पर हमें लगा कि वाटरफॉल तो बिल्कुल पास है, लेकिन जैसे जैसे हम आगे बढ़ते गए ये और भी दूर होता गया। हम चलते गए और आखिरकार करीब 1.5 किलोमीटर का ट्रैक पूरा करने के बाद हम यहाँ पहुँच गए। इस जगह तक पहुंचने के लिए जंगल के अंदर से और पानी के बीच होकर गुजरना पड़ता है, इसलिए यहाँ आते समय पूरी सावधानी रखना बहुत जरूरी है। लेकिन जब हम आखिर में यहाँ पहुंचे तो सामने का नज़ारा सारी थकान भुलाने के लिए काफी था। चारों तरफ हरियाली, पहाड़ और गिरता हुआ पानी इस जगह को सच में और भी खूबसूरत बना देते हैं। अगर आपको भी इस वाटरफॉल की लोकेशन चाहिए तो मुझे फॉलो करके ये वीडियो मेरे DM में भेज दो।